بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن صدق الله العظيم عزيز بزرگوں آج جمعرات ہے اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ جمعرات کے دن درس فقہ مسائل کے تعلق سے چند گفتگو ہوتی ہے اس سے پہلے جو بات چل رہی تھی جمعرات کے مسائل کے تعلق سے وہ نکاح کے مسائل اور نکاح کے عنوانات چل رہے تھے تقریباً نکاح کے تعلق سے 22 مجلسیں ہو چکی ہیں جس میں ابتدا سے لے کر ولیمہ کرنے تک اور آخر میں شوہر کے ذمے بیوی کے جو حقوق بنتے ہیں وہ باتیں میں نے ذکر کی تھی کہ یہ چیزیں شوہر کرے تو انشاءاللہ گھر پرسکون ہوگا اور یہ عنوان ایک ایسا عنوان ہے کہ جس پر آپ گفتگو کرتے ہی چلے جائے آداب ذکر کرتے ہی چلے جائے ٹپس بتاتے ہی چلے جائے قرآن کے اندر بار بار اس کی ترغیب دی گئی ہے تو میں نے آج مناسب سمجھا کہ اس عنوان پر کچھ گفتگو ہو اور آج جس چیز کے متعلق بات ذکر کرنی ہے وہ خاص طور پر اب عورتیں ہیں نہیں ہیں لیکن آپ ہی پہنچا دیں گے انشاءاللہ عورتوں تک یا ویسے ہی ویڈیو کلپس تیار ہوتے ہی ہے تو اس کے ذریعے سے بھی پہنچ جائے آج کا عنوان خاص طور پر یہ ہے کہ اگر عورتیں زندگی کے اندر 3 باتیں کر لے وے انشاءاللہ گھروں کے 80% جھگڑے ختم ہو جائیں گے ہمیں اپنی بچی کو اپنی بہن کو اور اسی طریقے سے اپنی بیوی کو نصیحت کرنی ہے بیوی کو بھی سمجھانا چاہیے خالی باپ کی ذمہ داری نہیں ہوتی کہ فوراً اگر جھگڑا ہوا تو فوراً جا اس کے باپ کو بلا کے لا سمجھاؤ نے تمہاری بیٹی کو ذمہ داری شوہر کی اور شوہر کے سمجھانے کا انداز نصیحت محبت والا ہو ورنہ اکثر عام طور پر شوہر سمجھاتا نہیں ہے دینی گفتگو نہیں کرتا وہ صرف آرڈر کرتا ہے سمجھنی پڑے تیرے کو یہ کر وہ کر فلاں کر یہ کر یہ انداز نہیں ہے پیارے آقا کا پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز ناصحانہ ہے نصیحت کرنے والا ہے تو الغرض عزیز بزرگو 3 چیزیں اگر عورتوں کی زندگی میں آ جاویں تو انشاءاللہ گھروں کے 80% جھگڑے ویسے بہت ساری چیزیں ہیں ذکر کرنے کی انشاءاللہ آگے ذکر کرتے رہیں گے لیکن کم سے کم کہتے ہیں بعض مرتبہ ایک صحابی آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کہ حضور مجھے نصیحت کیجئے اور چھوٹی سی کیجئے تو کبھی اگر کوئی بچی کوئی لڑکی کو آ جاوے اور کوئی نصیحت کرے کہ کوئی نصیحت تو یہ 3 نصیحت کر دیں گے تو انشاءاللہ اس میں 100 آ جائے گا وہ 3 نصیحتیں سب سے پہلی نصیحت تو یہ ہے کہ عورت کا اپنی زبان پر قابو رکھنا بہت ہارڈ لیسن ہے یہ بولنے تو چاہیے لیکن جس عورت کو زبان پر قابو رکھنا آ گیا جیسے بڑے بوڑھے کہتے تھے نا پہلے کچھ بھی بیٹا چپ چاپ سب سہ لینا آگے سوکھا جائے گا پھر وہ کئی سالوں کے بعد کہتا تھا نا میں لیکن اب یہ چیزیں ختم ہوتی جا رہی ہیں اس لیے کہ ہوتا یہ ہے کہ ماں باپ کی طرف سے اگر غلط شہ ملتی ہے لڑکی کو تو وہ اسی کے مطابق ڈھلنا پھر شروع ہو جاتی ہے ورنہ پہلے زمانے میں اب بھی بوڑھے بعض حضرات تذکرہ کرتے کہ ہم نے تو اپنی بچی کو کہہ دیا تھا کہ تو سیدھی گئی ہے اور آڑی وہاں سے آئے گی یعنی جنازہ ہی آئے گا وہاں سے لڑکے تو آنے کا نہیں یہاں پر خیر اگر وہاں ظالم ہے اور وہ پریشانی کرنے پر تلا ہوا ہے تو پھر یہ بھی جملے مناسب نہیں ہے لیکن ان جملوں سے ایک بات یہ ہوتی تھی کہ لڑکی غلط چیز نہیں پکڑ سکتی تھی کہ فوراً کچھ ہوا ورنہ امی روزانہ فون کر رہی ہے اور ذرا اگر کوئی بات ہو رہی ہے تو اس کے بعد کا بتنگڑ بنا دیا جاتا ہے تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ عورت کا اپنی زبان پر قابو رکھنا ہے اس لیے کہ جب یہ گھر میں آئی تو گھر میں آنے کے بعد اب 4 ایسے لوگ اس گھر میں موجود ہیں یا 5-6 بھی ہو سکتے ہیں کہ جس کو
माएं बच्चियों के सामने एक मुखालिफ बना के पेश करती है कि तुम वहां जा रही हो, एक जंग का मैदान होगा, ये फील्डर तुम्हारे सामने उतरेंगे और ये सबसे खतरनाक होंगे, इनके सामने कैसे खेलना है ऐसे सिखाया जाता है। जिसमें सबसे पहले नंबर तो सास होती है, फिर उसके बाद शौहर को काबू में कैसे करना, फिर वो भी ये सब चलता है। फिर उसके बाद ससुर, और अगर बहन है और उसकी शादी नहीं हुई है तो ननद की, जो मैंने कहा था इससे पहले घर के सीसीटीवी कैमरे, तो वो उनके उनको किस तरीके से उनके साथ रहना है, तो ये सारी चीजें। फिर होता ये है कि जरा बराबर अगर बात बिगड़ी थोड़ी सी, आम तौर पर आप लड़ाई झगड़ों के बहुत कम ऐसा मामला होता है कि जब मियां बीवी में बिगड़ती है तो बात बहुत बड़ी होती है, बहुत कम ऐसा होता है। अक्सर ऐसा होता है छोटी सी बात, छोटी छोटी रोजाना ये हो, छोटी छोटी छोटी, फिर वो मेरे को तो यहां रहना है नहीं, मेरे को टॉर्चर करते हैं यहां पे सब। और बात क्या होती है, जैसे एक मैं मिसाल के तौर पर जिक्र करूं, सास ससुर खाने के लिए बैठे थे और एक मिसाल होता होगा सबके घर में ऐसा ही, समझदार सास क्या करे, समझदार औरत क्या करे, वो खुद उनको समझना चाहिए। लेकिन होता क्या है, सास ससुर खाकर उठे और उठने के बाद सास कहती है इसको उठा ले, तो जरा समझदार जो औरत वो फौरन उठा लेती है, वरना अक्सर होता है कि तुम खा के उठे तो कम से कम थाली तो अपनी रख दो, फिर यहां से लड़ाई शुरू। फिर यहां से छोटी छोटी बातों पर लड़ाई झगड़े शुरू, फिर पानी की बोतल पर लड़ाई होगी, या बिस्तर पर लड़ाई होगी, या जल्दी घर से जाने पर, लेट उठने पर, और किचन में न आने पर, फिर ये सर्द जो जंग है वो बहुत बड़ा मैदान। और फिर बात ये आएगी मेरे को तो ये घर में रहना ही नहीं है, आप मेरे को अलग लेके जाओ, फिर शौहर के साथ फिर लड़ाई झगड़े शुरू होंगे, और वो लड़ाई झगड़े होते होते इतने बढ़ेंगे कि मेरे को अब तुम्हारे साथ भी नहीं रहना है। उसका वाहिद हल ये है कि चाहे, देखिए शौहर की साइड नहीं ले रहा हूं मैं, लेकिन एक एक इतनी कीमती बात फिक्र कर रहा हूं कि अगर वो औरत अपना ले तो उसका घर जन्नत बन जाएगा। चाहे शौहर की गलती है, सास की गलती है, कमी खामी हर एक में अल्लाह ने रखी है, समझदार औरत वो है कि जो उस खामी को नजरअंदाज करके दूर की सोचे, मुझे इस घर में रहना है, मैं यहां की बहू हूं, मैं इनकी बहू हूं, मैं इनकी बीवी हूं, तो अगर वो अपनी जबान पर काबू कर लेती है तो इंशाअल्लाह आगे चलकर उसके नताइज बहुत अच्छे आएंगे। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन मलक लिसान, जो अपनी जबान पर कंट्रोल करना जिसको आ गया, मन समत नजा, वो बहुत सारी मुसीबतों से वैसे ही नजात पा जाएगा। अक्सर यही होता है कि बोल चाल शुरू होती है कि भाई यहां से ये एक बॉल आया, चौका आया, तो वहां से फिर सिक्सर ही आती है, ईंट का जवाब, फिर पत्थर से शुरू होता है, ऐसा होता है घरों के अंदर। इसे सबसे पहली नसीहत यही करें कि चुप रहना सिखाए, खामोश रहना। ऐसा नहीं कि भाई जबान है तो अब कुछ ना कुछ तो वलता जवाब तो देना ही पड़ेगा। माएं कहती होती बेटे को, बेटा तू बोलेगी नहीं तो तेरे पे सब चढ़ बैठेंगे, फिर तेरे को घर के नौकरानी समझ लेंगे, और तू यू समझेगी तू काम वाली है फिर यहां पे, तो कुछ ना कुछ वलता जवाब तो दे देने का, खरी खरी सुना नहीं, फिर अगर बहुत बदारे हो जाओ तो फिर आ जाने का, फिर अपने देख लेंगे। ये तो फिर ऐसे घर नहीं बनते हैं, ऐसे घर बसते नहीं है। इसलिए सबसे पहली चीज जो है वो नसीहत ये करे कि बेटा जबान पर काबू। और हदीस कह रही है, कुरान इसके मुतालिक कह रहा है कि जिस औरत ने शौहर पर जबान चलाई, अब तो ऐसी कारगुजारी आ रही है, जबान चलाना और बदतमीजी करने से आगे बढ़ गई है लड़की, अब तो गालियां बोलती है शौहर को, मर्दों वाली गालियां, कारगुजारी ऐसी गालियां बोलती है, गिरेबान पकड़ लेती है, तमाचे मार देती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस औरत का इंतकाल इस हाल में हुआ कि इसका शौहर उससे नाराज है, या वो शौहर इस हाल में दुनिया से गया कि नाराज था अपनी बीवी से, हुजूर ने फरमाया वो जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएगी, हत्ता के मरना तो कब होगा, वरना औरतें सोचती हैं कि भाई मरेंगे जब मरना होगा, माफी मांग लेंगे वहां तक। तो एक हदीस में हुजूर ने यहां तक भी इरशाद फरमाया जो औरत सिर्फ अपने शौहर से नाराज होकर सो गई
पूरी रात फरिश्ते उस पर लानत उतारते रहते हैं कि तुझ पर लानत हो, ये तेरे पास चंद दिनों के लिए, बाद में तो हमारे ही पास जन्नत की हूरें उससे कहती है हमारे पास आने वाला है, तो क्यों इसके साथ बदतमीजी करती है। तो इसलिए बच्चियों को, और अब कानून भी एक तो ऐसा बन गया है कि सीधी सुनवाई लड़कियों की, इसलिए कि मर्द को तो ऐसा मुआशरे में पेश कर दिया गया है गोया ये जालिम है, जल्लाद है, हाकिम है, और इससे बड़ा कसूरवार तो कोई हो ही नहीं, वो ही जे बिछापड़ी ने बापड़ी। ऐसा नहीं है, होते दोनों तरफ मामला होता है, बाज मरतबा जालिम भी होता है, बाज मरतबा ऐसा भी होता है कि वो बात करने का तमीज और सलीका उसमें नहीं होता है, लेकिन खास तौर पर अपनी बच्चियों को जब रुख्सत करे तो सबसे पहली नसीहत जबान पर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत मुआज बिन जबल पूछ रहे, हुजूर एक लफ्ज में मुझे पूरा दीन समझा दो, कि एक एक लफ्ज खाली मुझे बता दो मैं क्या करूं। हुजूर ने फरमाया जबान पकड़ के, मुआज जबान पे काबू कर लिया तो तुझे पूरे दीन का खुलासा मिल गया। तो यह सबसे पहली चीज है कि जिसमें औरतों को करने की जरूरत है कि अपनी जबान पर कंट्रोल करे, नंबर एक। नंबर दो, शौहर के लिए सजना और सवरना, बहुत अहम चीज है ये। अब देखिए ने, खुशगवार होता क्या है कि शादी हुई इब्तिदा के अंदर और पहली पहली जो जिंदगी, इसलिए कि देखिए शोहर बीवी की नई नई शादी जो होती है तो वो सीरियल फिल्में देखी हुई होती है, उसके मुताबिक की शादी की जिंदगी को समझते हैं कि भाई ये हीरोइन है और मैं इसका हीरो हूं और इसी तरीके से हमारी जिंदगी आगे चलने वाली है। हालांकि रियल लाइफ में ऐसा नहीं होता है, ये तो सब बेकार की चीजें हैं कि जिस इस तरीके से पेश किया जा रहा है, मुआशरे को तबाह करके रख दिया है, पूरा पूरी सब चीजें घर के चलाने की ये वो सब वहीं से ली जा रही है, फैशन वहीं से आएगा, बात करने का तमीज सलीका अखलाक सब गिरे हुए वो पेश कर रहे हैं। तो इसलिए जब इब्तिदाई दिन होते हैं, चंद दिन गुजरते हैं, उसके बाद आटे दाल के भाव पता चलते हैं और हकीकत की जिंदगी में जब आते हैं, तो फिर औरत ऐसे मालूम होती है घर की कामवाली भी कामवाली से भी बदतरीन तरीके पर वो रहती है। बास घरों के ये हाल होते हैं, मेले कुचेली लिबास से बदबू आ रही है, और एक बात अक्सर औरतें कहा करती है कि क्या करे घर पे काम इतना होता है, तुम्हारे को तो खाली ऑर्डर करके हट जाने का, बाकी पीछे तो इतनी सारी चीजें होती है, बच्चे को हमें संभालना है, घर की सफाई हमें करनी है, खाना हमें बनाना है, तो ऐसा हो जाता है। लेकिन ये सब चीजों के करने के साथ अब हुजूर की सीरत में गौर करें, अम्मी आयशा रजी अल्लाह अन्हा हुजूर के साथ सफर में जा रही है और अपनी बहन अस्मा रजी अल्लाह अन्हा को कह रही है कि मेरा सफर है हुजूर के साथ, आपका हार देना मुझे पहनने के लिए। और हदीस के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बहुत खुशकिस्मत है वो मर्द और वो औरतें जो अपनी बीवी के लिए तैयार होते हैं और वो औरतें जो अपने शौहर के लिए सजती और सवरती हैं। इसलिए हल्की खुशबू का इस्तेमाल कर लिया जावे। और इसी तरीके से देखिए होता क्या है, मां के घर जाना है या किसी तीसरे चौथे के यहां मंगनी में जाना है, शादी में जाना है, कोई फंक्शन में जाना है, तो शौहर से पूछती है ये अच्छा लगेगा मेरे ऊपर कि नहीं लगेगा, ये पहनू इसमें नहीं, बहुत भारी तो नहीं हो जाएगा, बहुत हल्का तो नहीं हो जाएगा, फुला जगह जाना है तो, यानी गैरों के फंक्शन में अजनबियों के दरमियान में अच्छे से अच्छा लिबास, अच्छे से अच्छी ज्वेलरी, अच्छे से अच्छे कपड़े, अच्छे से अच्छे जूते वो पहनकर गैरों के बीच में पहुंच रही है। और शौहर के लिए, हालांकि देखिए हमारे नबी बहुत हया वाले थे, हमारा दीन बहुत हया वाला है, लेकिन जो नेचुरल चीज है उस पर बिल्कुल बात करेगा दीन। इसलिए मैं तो बहुत ज्यादा खुल के बोलना चाहता हूं, लेकिन इसलिए नहीं चाहता हूं कि कल उठ के फिर आप ही कहेंगे कि मुफ्ती तो कैसे कैसे बातें करते मिंबर पर बैठ के, लेकिन ये दीन बयान करना बहुत जरूरी है। खैर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस पाक में क्या फरमाया, एक सहाबी आए हुजूर ने एक हदीस इरशाद फरमाया और उसके बाद फरमाया कि अपनी बीवी के साथ सोहबत जो करता है उस पर एक सदके का सवाब। सहाबा को बड़ा ताज्जुब हुआ, हुजूर वो अपनी ख्वाहिश पूरी कर रहा है, अपनी शहवत पूरी कर रहा है, उस पर भी सवाब। हुजूर ने फरमाया अगर वो गलत जगह के ऊपर शहवत पूरी होती उसका गुनाह नहीं होता। कहा बिल्कुल होता, सही जगह पर अल्लाह ने सवाब का वादा, सदके का वादा फरमाया है। ये तमाम इसलिए शरीयत ने कि शरीयत बस ये चाहती है एक मर्द
पाकीजा माहौल के अंदर अपनी जिंदगी को गुजारे, उसकी आंखें इधर उधर नहीं भटकनी चाहिए, वरना आज इसलिए कि मैं देखता हूं अक्सर मसाइल जो आते हैं उन मसाइल के टूटने की जो वजह बनती है घरों के झगड़ों के साथ साथ, एक अहम वजह जो आजकल बहुत पेश आ रही है वो ये है, लड़के का किसी गैर लड़की के साथ या लड़की का किसी गैर लड़के के साथ कनेक्शन और ताल्लुक हो जाना। इसलिए कि सोशल मीडिया आप देखिए कितना आम हो गया है। इसलिए कि देखिए ये सोशल मीडिया जो है व्हाट्सएप, इसमें तो इतना मुश्किल होता है, लेकिन इंस्टाग्राम, स्नैपचैट, फेसबुक, ये जो तीन चीजें हैं इसने यूं समझ लीजिए समाज को तबाह और बर्बाद कर दिया है। आप अखबार की रोजाना की रिपोर्ट निकाल कर देखे, रोजाना एक आदमी ऐसा मिलेगा, एक केस ऐसा मिलेगा कि दोनों का ताल्लुक जो बना है और दोनों के जो मामलात हुए हैं और दोनों का जो शादी हो रही है, ये ऑनलाइन किसी साइट के ऊपर, किसी एप्लीकेशन के ऊपर मिले थे और इनका ताल्लुक हो गया। अब देखिए रोजाना अभी भी चल रहा है, हालांकि स्कूल कॉलेज तो बंद है, अभी अभी कहां से ताल्लुक हुआ, दो साल से स्कूल कॉलेज, फिर भी रोजाना के केसेस कहां से आ रहे, ये सब सोशल मीडिया के ऊपर से सारा के सारा मामला हो रहा है। इसलिए मैं बहुत दर्दमंदाना आप तमाम हजरात से ये बात जिक्र करूंगा। हजरत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अली का जुमला मैंने इससे पहले भी जिक्र किया, मैं फिर आपसे कहता हूं, अपनी औलाद को सोने का लुकमा खिलाओ, गोल्ड गोल्ड का लुकमा खिलाओ, बहुत उन पर खर्च करो, लेकिन निगाह उन पर शेर की रखो, कहीं किसी गलत चीज के अंदर तो ये मुलव्वस और मुब्तला नहीं हो गई, किसी के साथ गलत ताल्लुकात तो नहीं हो गई इनके। वरना होता ये है कि जब ताल्लुकात बन जाते हैं और दोनों तरफ से प्यार मोहब्बत की खूब बातें हो गई और यहां से लड़की का रिश्ता आ गया, मां बाप को मना नहीं किया और उसके बाद फिर उसने वहां रिश्ता भी कर लिया, लेकिन अभी उसका दिल उसी जगह पहली जगह पर अटका हुआ है, तो फिर यहां पहुंचने के बाद दिल नहीं लगेगा, फिर लड़ाई झगड़ा और ये तो टॉर्चर करते हैं, यहां के कसूर गिनाएगी और उसके बाद टूट टाट के फिर वहीं पर उसका मामला बन जाएगा। ये हो रहा है, ये हो रहा है, मैं जिक्र कर रहा हूं आपके सामने। इसलिए दूसरी बात जो जिक्र करनी है, इसलिए उलमा ने तो यहां तक बात लिखी है कि जो औरत शौहर के लिए सस्ती सवरती नहीं है, मैली कुचेली रहती है, शरीयत ने उसको मकरूह लिखा है, नापसंदीदा काम कर रही है वो। दो बातें हो गई। तीसरी बात ये है फर्ज नमाजों की पाबंदी। अपनी बेटी को बस एक बेटा कुरान जितना पढ़ा इतना पढ़ लिया, लेकिन नमाज कभी भी मत छोड़ना बेटा, नमाज की पाबंदी करना। जिस बच्ची के दिल में अल्लाह के हुक्म की पाबंदी अगर आ गई ने तो इंशाल्लाह वो शौहर सास ससुर सबके हुकूक को वो पहचान लेगी। जो अल्लाह नमाज ही नहीं सजदा ही नहीं कर रही है तो उसको कहां से पता होगा कौन सास कौन ससुर कौन शौहर कौन क्या, कुछ नहीं पता होगा उसको। बस उसका बेटा बस नमाज की पाबंदी करना, वो जब भी घर आवे रोटी खाना आवे अठवाड़िए में 10 दिन में 15 दिन में महीने में, बेटा नमाज पढ़ती हो घर पे, काबा छोटा बच्चा है कपड़ा नापा बेटा साफ कर लिया करो, धो लिया करो, कपड़े बदल लिया करो, लेकिन नमाज मत छोड़ो बेटा। नमाज की पाबंदी अगर तुम्हारी जिंदगी में आ गई तो इंशाल्लाह तुम्हारी जिंदगी में तुम सुकून देखोगी। और उसको उसके हिसाब से समझावे कि अभी तुम्हें लगता है ना सास हैरान कर, देख तू नमाज की पाबंदी करते रहोगे इतना सुकून होगा तेरे को सास भी बोलना छोड़ देगी, तो इंशाल्लाह ये चीजें बहुत जल्दी लेगी। ऐसा चलो अब तो कल से इंशाल्लाह पक्की पाबंदी मैं कर देती हूं कि इसे इतना बड़ा टेंशन मेरा कम हो जाएगा, तो उसको इस हिसाब से समझा दे। तो अलगर्ज अजीज बुजुर्गों, ये तीन बातें जो मैंने आपके सामने जिक्र की बहुत अहम चीजें हैं, इंशाल्लाह इसके उनवान से और भी जिक्र करेंगे, लेकिन ये तीन चीजें बड़ी ही अहम है। नंबर एक जो मैंने आपके सामने जिक्र की, औरत का अपनी जबान पर कंट्रोल और काबू रखना। दूसरा, शौहर के लिए शरई हदूद में रहते हुए सजना शवत सवरना। फिर इसका मतलब ये नहीं कि हदूद शरिया से भी बाहर निकल जावे, आईब्रो कटवा रही है ना, फिर क्या मालूम क्या क्या चल रहा है आजकल, तो वो भी सब कर रही है, नहीं ये सब चीज नहीं, शरी हुदूद के अंदर रहते हुए। ये दो बातें, और तीसरी चीज नमाज की पाबंदी। अल्लाह से दुआ है अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए।